नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम तेज प्रकाश और स्वागत है आपका एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों देख सकते हैं ये एम्पलीफायर है मेरे पास। तो इसको करेंगे आज रिपेयरिंग। इसमें कुछ वायर्स वगैरह टूटे हुए हैं तो उन्हीं की करनी है सोल्डरिंग, बाकी और कुछ नहीं करना है इसमें। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, उसके बाद करेंगे इसकी टेस्टिंग। ओके गाइस, तो फाइनली ये कुछ वायर टूटे हुए हैं इसके। तो देख लीजिए इस तरह से ये ट्रांजिस्टर जो लगे हुए हैं इसके भी टूटे हुए हैं और इनपुट का भी वायर टूटा हुआ है इसका। और पीछे से कुछ इस तरह दिख रहा है। बाकी मैंने इसकी किट वगैरह खोल के रखी है सब कुछ, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। वीडियो को देखना आप लास्ट तक, जिससे कि सारी नॉलेज मिल सके आपके लिए कैसा है क्या नहीं। तो चलिए फटाक से इसको क्या करते हैं, मैं स्टैंड को लगा देता हूँ मैं। तो ये देखिए सबसे पहले देते हैं इसमें सप्लाई सीरीज में, चेक करते हैं इसमें सप्लाई आ रही नहीं आ रही। तो देख लीजिए इसमें जो एलईडी बल्ब है वो जल गया कि इसमें जो इधर भी दिखा देता हूँ मैं, ये इसमें कार्ड लगा हुआ है जो। ओके गाइस, तो इसमें भी सप्लाई आ जाएगी। अभी थोड़ा प्लग लूज है इसका, दिखा देता हूँ मैं अभी आपके लिए। सप्लाई तो आ चुकी है लेकिन अभी पूरा नहीं आई है। तो इसी तरह से इसको अच्छे से देख लेंगे एक बार से। और ऐसे ही आपके लिए प्रॉब्लम आती कुछ भी तो आप भी ठीक कर सकते हैं अपने घर पे, कोई दिक्कत नहीं है। तो देख लीजिए इसमें सप्लाई आ गई है। फ़ोन को लगा दिया स्टैंड पे। तो इसके फटाक से वायरों की करते हैं वायरिंग। जो भी टूटे फूटे वायर हैं उनको ठीक करके लगा देते हैं। उसके बाद देखते हैं क्या होता है, इसका रिजल्ट निकलता है। ओके गाइस, तो वीडियो में बनी रहिए और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल वगैरह भी सब्सक्राइब कर लेना। और कुछ इस तरह से आपको कर लेनी है इसकी वायरिंग। तो फाइनली मैं इसके तार वगैरह लगा देता हूँ फिर। और आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं मुझे, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी डिस्प्ले पे भी नाम शो हो रहा है, इस नाम को भी सर्च मार के फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरह से जो सोल्डरिंग आयरन की मदद से वायर टूटे हुए हैं उनको लगा लेना आराम से। ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ चैनल पे, और भी वीडियो देखने तो चैनल पे जाकर विजिट कर सकते हैं आप। वहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाए मैंने अनेक टॉपिक पे। अगर आपके पास भी कोई अच्छा सा टॉपिक है तो आप भी कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट कर रिप्लाई भी दूँगा। और हो सकता है वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा मैं उस पर। दोस्तों इस तरह से ये दोनों वायर तो लग चुके हैं, देख लीजिए आप। और गाइस इसके अंदर एक 3055 किट लगी हुई है जो ट्रांजिस्टर वाली आती है, 4 ट्रांजिस्टर की। और ये देखिए इसके बैटरेबल के भी कुछ तार टूटे हुए हैं, इनका भी कनेक्शन कर देंगे। ओके गाइस, तो और एक बात मैं और आपको बता दूं, ये एम्पलीफायर काफ़ी पुराना है। तो इसके वायर जो उन पर आ सके हल्की हल्की रस्ट तो सोल्डरिंग हो रही दिक्कत। लेकिन मुझे क्या करना है, क्योंकि इसके जो कस्टमर है उसने सीधा बोला कि खाली आप वायर जो है उनकी सोल्डरिंग करके दे देना मुझे, बाकी चले ना चले। तो गाइस देख लीजिए आप, मुझे सिर्फ इसकी वायरिंग करके दिखानी है आपको। किस तरह टूटे फूटे वायर हैं उनको आप लगा लोगे सही से, वही दिखाना है मेरे को आपके लिए। तो देख लीजिए आप। ओके गाइस, तो फाइनली ये इस तरह से सोल्डरिंग कर देनी। बाकी मैं देख लेता हूँ इसमें और टूटे फूटे वायर कहीं हो तो। देखिए ट्रांजिस्टर के भी वायर टूटे हुए हैं ये, तो इनको भी कर देते हैं सोल्डरिंग। इसको भी छीलते हैं। और सोल्डरिंग करने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी क्योंकि वायर काफ़ी पुराने हैं, इसमें रस्ट वगैरह आ रही है। और पहले सोल्डर आयरन से उसके वायर पे सोल्डरिंग कर लें अच्छे से, जिससे कि दिक्कत ना आए ज़्यादा। तो कुछ इस तरीके से आप लगा देना इसमें, जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ इसी तरह से आप भी लगा लेना अच्छे से सोल्डरिंग करके। और कुछ भी समझ में आया तो वीडियो रोक के भी आराम से देख सकते हैं। वीडियो में ज़्यादा फास्ट नहीं बनाता, धीरे धीरे ही बनाता हूँ स्लो करके। ये वाला तो हो गया। और भी इसमें टूटा हुआ देख लेता हूँ, तो ये एक और टूटा हुआ है, इसको भी लगा देते हैं। हल्का सा छीलना पड़ेगा, छील लेते हैं इसे कटर की मदद से। देखिए
ये कटर है, कटर की मदद से छीन ले। मार्केट से ले आए, ये 50 रुपये का कटर मिलेगा। ओके गाइस, तो इस तरह से इसे भी लगा दे दूसरे तार को भी। तो फाइनली ये लग चुका है। ओके गाइस, अभी फिर से निकल गया वो, क्योंकि रस्ट आ चुकी है तारों पे तो अच्छे से लग नहीं पा रहे हैं गाइस, इसी वजह से मुझे दिक्कत हो रही। मैंने उसको बोला था मैंने इसकी सारी वायरिंग नहीं कर दूँ और बढ़िया से, तो बोला नहीं मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस सोल्डरिंग कर देना। तो मैंने कहा ठीक है भाई, जैसा तू कराए वैसा कर दूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं। बाकी एक टाइम था दोस्तों, ये एम्पलीफायर मैंने ही नया परचेज किया था। उस टाइम मैं कुछ भी नहीं जानता था, तो मैंने ये 1400 में परचेज किया था। तो इसकी परफॉर्मेंस मेरे को कुछ अच्छी नहीं लगी थी, जिसकी वजह से मैंने ये सेल कर दिया था। तो आज वो कस्टमर को फिर लेके आया हुआ। इसको हो गए गाइस 8 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, 7-8 साल। 7-8 साल के बाद आज ये रिपेयर होने के लिए आया है मेरे पास। तो इसको रिपेयर कर रहा हूँ मैं, आप देख लीजिए जिस तरह से। ओके गाइस, बाकी इसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, जिसकी वजह से मैंने इसको बेच दिया। तो आप भी इससे तरीके से इसको रिपेयर कर सकते हैं। मैं और भी ऐसी वीडियो लाता रहूँगा आपके लिए। वो चैनल वगैरह सब्सक्राइब करके रखना गाइस, और साथ में घंटा वगैरह जो बेल का रहता है आइकॉन, उसको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना गाइस, क्योंकि नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाए आपको। और वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, जिससे कि नॉलेज आपको पूरी मिल सके। तो कुछ लोग कमेंट करते हैं मेरे पास कि भाई इसमें ये नहीं बताया, उसमें वो नहीं बताया। तो गाइस इन्फॉर्मेशन पूरी देता हूँ मैं हर वीडियो में। बाकी दोस्तों पूरी वीडियो देखने के बाद ही आप कमेंट करना, कोई भी कुछ समझ में ना आए तो बाकी रिप्लाई कर ही दूँगा मैं आपके लिए कमेंट का। ओके दोस्तों, तो फटाक से इसकी वायरिंग कर लेते हैं। और जो भी टूटे हुए तार है, क्योंकि इनमें हो रही है दिक्कत, रस्ट आई हुई है इन वायरों पे, तो इस पर भी सोल्डरिंग हो चुकी है। और भी देखना पड़ेगा, इसमें और भी टूटे हुए तार वगैरह होंगे तो उनका पे ही लगाना पड़ेगा। और दोस्तों सोल्डरिंग करते समय सोल्डरिंग आयरन वगैरह बढ़िया सा, पेस्ट वगैरह सब बढ़िया यूज करें। ये भी एक तार टूटा हुआ है, तो इसको भी फटाक से लगा देंगे छील के। उसके बाद ओके दोस्तों, इस तरह से पेस्ट है, पेस्ट लगाना ज़रूरी होता है, जिससे कि सोल्डरिंग बढ़िया से हो सके। और तो ये इसकी लगभग सारी सोल्डरिंग मेरे हिसाब से हो चुकी है दोस्तों। अगर कहीं और भी टूटा हुआ तार है तो मैं वो भी दिखा दूंगा। बाकी ये वायर मैं बार बार यही बता रहा हूँ, पुरानी वायर है तो दिक्कत हो रही है। ओके गाइस, तो सोल्डरिंग तो मैं कर ही चुका हूँ। अब क्या करता हूँ, इसको मैं थोड़ा साफ़ कर देता हूँ, जिससे कि शॉर्ट ना हो। इस तरह से ये वायर थोड़ा शॉर्ट हो रहा था। तो गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड। इसके सारे कनेक्शन वगैरह हो चुके हैं। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।